अरे डॉक्टर साहब ते तो बड़ा गिरेड़ा आदमी हो रहा कि यहाँ मुठा के अंदर क्या आने ला रही है के लेने है अठे के अठे तो डॉक्टर साहब मैं फांक गोली लेना है वो तने क्या परचून की दुकान दिखने ला रही है बच्चा है फांक गोली को तो मैं तने अठे के फांक गोली लेना दिखूंगे तने दिखू गोली हो घंटे काट रही खांसल ला रही हूँ आ मेरी कुत्ता खांसी सही करनी है अरे तो खड़े क्या नहीं है बड़ले भीतर है डॉक्टर साहब है तमीज़ बात करो ठीक है नहीं वरना डॉक्टर तो और भी गढ़ाई है तारकन में टिंडा लेने को नहीं आड़ू तो तू मेरा ससुर लागेगी जो मैं तेरू तमीज़ बात करूँगा बच्चा या तमीज़ बात करे डेवल बल जाना तना काम की बा बता ठीक है डॉक्टर साहब यार तो चलियो यार तो और को नहीं कुत्ता खांसी सही करवाओ वो ठीक है तो डॉक्टर और भी गणे ही है। अरे भाई जी रुक यार तू तो नाराज ही हो गया यार ये नाराज हो गए बैठ कोई चाय पानी भी बता तो सही चाय पानी यार ओ कंपाउंडरिया जा दो चाय बोल गया डॉक्टर साहब चाय पानी तो मैं घर ही पी लेंगा जे तरपा होवे नहीं हो डमडेरो सही तो कुत्ता खांसी ने सही करो। अरे कोई बात नहीं की कोई नहीं कीड़ी मरी है की कौन लागी के कीड़ी मरगी लाग रही है उठा ही ना लागी बड़े बल जने गए इतना तो उठा लियो अब सिर पे बैठा लियोगे उठा ही ना उठावन तो लाग रही हूँ था उसको नहीं रह 2 मिनट की तू पहला अखबार पढ़ ले बच्चा लागा तू काल जाने तेरा आईएएस का एग्जाम है नहीं लगा तू आईएएस अरे मन्ने तो बड़न दे तू मैं तो आप ही खड़े हो जाऊंगा ना तू खड़े ना मैं आप बिठा दियो तने वरना डॉक्टरी हो गया को कोई काम को नहीं काम चोर रह गया 1 नंबर को ठा लियो नहीं थोड़ी देर में यहाँ क्या को इन्हें नीचे और बिठा के फिर इंगे तो ही रंडी रोन रहे एक घंटा मारूंगा अंदर से चीज साले गए निकले तू मेरी तमीज़ बात करे करो हाँ तै तो दरोगा ना दरोगा मैं जरूर दे दूँ अंदर है लात मुक्का तड़ा सह पड़ेगा और गलती था होगा को नहीं सोच ली तो अरे भाई जाओ जजमान यहाँ से ये बात करे करो मैं साथ शैनी कंजर आदमी बहुत हूँ मैं हाँ तो भाई कदू खांसी है तने जी खांसी तो ढंग सिर याद तो को नहीं कदो ही मेरे याद को नहीं मतलब ओके खांसी होगी जो तेरी याद को नहीं अरे तो बता तो दियो याद को नहीं मतलब याद को नहीं यार अरे तो तू अठे आयो के लेने है अरे तो तने बतायो तो ये कुत्ता खांसी का खतरा एडू तने के लगियो अठे जमावना एडूंगी मैं अरे तो अब भी खांसी की क्या याद आई तेरे थोड़ा सा साल और पड़ी रहने दे तो सालो पड़े को ब्याज तो बनतो तो डॉक्टर साहब इतो ब्याज करके करा के पोता का धंधोड़ी करना है बेटा के तो घणो ही धन कर दियो बेटा के मेरे लिए खलो कर तो रह वो भी और तो भी नाम की है जी मेरे बेटा का नाम तो खसूराम है पर ते मेरे बेटे को नाम क्या पूछने लग रहे हो आए तो मैं मेरी खांसी सीख रहा हूँ अरे मेरा काका ओ मेरा देवता मैं तेरा नाम पूछने ला रही हूँ बिंगो नाम कौन पूछने ला रहे हो ओ जी अच्छा मेरो नाम पूछने ला रहे होते जी मेरो नाम तो जुबलू है जुबलू अरे कदे लोग मैंने प्यार हूँ जुबलू ही कह रहे तो तेरा बेटो किने है बापू ओ बापू माँ गई अरे आ तो बढ़िया मत गई यार तू किन्ने गई तेरी माँ टपकी के कथी कौन गई बटोड़ा थपन गई है अरे यार आज तो बड़ी गलत बात है मैंने के गई है के तेरे बापू लिए ही नीबो किसी डॉक्टर कन बैठे चंद्रू मना तो लदो बने चलो बापू ओके है अरे ना वो की कोनी चाल घरे चाल बताओ नहीं की है बापू तन कहे नहीं की कोनी बो चल घरे बताओ नहीं बापू तन कहे नहीं की कोनी बो चल घरे बच्चो आयो वो की है बापू मन बता दियो नहीं माटी पेट पिलानी आ जाऊंगा अरे वो जाऊ है फिर ठीक है वो क्यों है बापू अरे तो वो तेरी माँ ने पूछी वो जाऊ और तेरी माँ एक ही गिर गए है चल घरे फिर ठीक है बापू घरे चलो माँ डिक्कन ला रही है बेलन ले तैयार खड़ी है।